Sponsored by Gurukulam International School, Fashion Mall, Singh Marble and Sanitation. नमस्कार, कैपिटल न्यूज़ देख रहे हैं तमाम दर्शकों का स्वागत है। नवरात्र आ चुका है और नवरात्र के पावन दिनों में लोग जहां भक्तिमय हो चुके हैं, वहीं पलामू के जो कलाकार हैं वो अभी अपना नवरात्र का गाना सामने लेकर आ रहे हैं और इन कलाकारों को हम लगातार बढ़ावा देते हैं, उनके मनोबल को बढ़ाते हैं और आप सबों से भी अपील करते हैं कि जो पलामू के कलाकार हैं उनके हौसला को बढ़ाएं, उनके अंदर जो छुपी हुई प्रतिभा है उसको सामने लाएं। और इसी कड़ी में आज हमारे साथ दो कलाकार, आज कैपिटल न्यूज़ में उनसे हम रूबरू होंगे, उनसे जानेंगे इस नवरात्र के मौके पर क्या खास है। आज हमारे साथ मनीष तिवारी जी हैं, स्वागत है आपका। काफ़ी अच्छे सिंगर हैं और लगातार इनका गाना, चाहे वो कोई भी त्यौहार हो, होली हो या फिर नवरात्र हो या छठ पूजा का माहौल हो, कभी भी कोई भी ओकेजन में लगातार इनका गाना आते ही रहता है। इससे पहले भी हमने कैपिटल न्यूज़ पर आपसे बात करी थी। और सतीश मिश्रा जी हैं, ये एक मंझे हुए गीतकार हैं, संगीत की दुनिया में से ये दोनों ताल्लुकात रखने वाले युवा शख्स हैं और युवाओं को हम हमेशा प्रमोट करते हैं, उनके अंदर जो छुपी हुई प्रतिभा है उसको सामने लाने की कोशिश करते हैं। मनीष जी, इस नवरात्र में 2019 का नवरात्र क्या खास लेकर आ रहे हैं आप पलामू वासियों के लिए, लोगों के लिए? देखिए, आपका जो क्वेश्चन है उससे पहले जितने भी हमारे दर्शक लोग देख रहे हैं और प्रफुल्ल जी का भी जो आपका नाम हुआ, खासकर सभी को हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं और सभी को धन्यवाद देता हूं कि आप सब के कैपिटल न्यूज़ के माध्यम से जो आप मेरी आवाज़ को उठाते हैं, इन सब के लिए मैं धन्यवाद देता हूं, प्रणाम करता हूं। तो भैया, अभी इस नवरात्रि के अवसर पे मेरा एल्बम आ रहा है जो मेरा और अंतरा सिंह प्रियंका जी का है, गाया हुआ गीत है। जो एल्बम का नाम है नवमी में माई के नियर रहो डियर, एल्बम का नाम है। तो आज कल इसका ऑडियो छूट गया है, आज इसका वीडियो का लिंक आप सभी के पास मिल जाएगा, तो आप सभी से म्यूजिक कंपनी के द्वारा ये रिलीज, ये लोटस म्यूजिक के माध्यम से, जो दिल्ली में कंपनी है, इसके माध्यम से आप सुन सकेंगे। क्या गाना का मुखड़ा क्या है, कुछ बोल उसका आप सुना सकते हैं? इसमें है एक नया मैटर है जो हमारे गुरुजी लिखे हैं। इसमें कुछ मैटर है, मतलब जैसे बहुत गांव पे मैटर लिखते हैं, बहुत कोई देवर पे मैटर लिखते हैं, लेकिन सर जो है वो एक कुछ नया मैटर लेके आए हैं जो होता है आजकल जो वेस्टर्न दुनिया में है हमारी 21वीं सदी के अनुसार बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड। तो उस पर है कि उन लोग मंदिर जाते, इसका भाव है कि मतलब देवलोक से माँ जी आ रही हैं और इतना मंदिर में भीड़ है, वो दर्शन कैसे करेंगे। तो इसी पे मेरा भाव रहता है। मैं अपना भाव सुनाता हूँ। हर की अंगुली पकड़ लो माँ से मिल पाओगी, हर की जब न वह दिन, हर की जब न वह दिन ड्यूटी दोगिनी और लभर को डियर भूल जाओगी। मतलब इसमें कहने का अंतर है मतलब कि आधुनिक युग से, हाँ, जो मॉडर्न दुनिया उससे रिलेटेड, मतलब लड़की लड़का से बोलता है कि मतलब इतना भीड़ है मंदिर में, कैसे हम पूजा करें। मतलब थोड़ा सा वेस्टर्न टाइप की लड़की रहती है, तो तभी लड़का उधर से आता है, बोलता है कि आप माँ के चरण में इतना लीन हो जाएंगे, माँ की भक्ति में, कि जो आपका लवर है उनको भी भूल जाइएगा माँ के आशीर्वाद। लेकिन मनीष जी, ये कुछ समझ नहीं आया, क्योंकि नवरात्र जो है हमारे संस्कार को दर्शाता है, हमारी संस्कृति की ओर अग्रसर करता है, पाश्चात्य संस्कृति की ओर, ये कैसा तालमेल है? अब इसका जवाब तो हमारे जो गाना हमको मिला था उसका तो हमने गाया, इसका मीनिंग भी अब हमारे गुरु जी। चलिए, गुरु महोदय यहाँ हैं, सतीश जी आप बताइए इसके बारे में। सबसे पहले तो कैपिटल न्यूज़ को मेरी तरफ से जो है ढेर सारा शुभकामना। और हमारे गायक जो है मनीष तिवारी जी, और जिस गीत को हमने लिखा है माता रानी के ऊपर, तो उसका फिल्मांकन इस टाइप से किया हुआ है कि एक शहर से लड़की गई हुई है देहात में और माता रानी देवलोक से आ रही हैं और भीड़ को देख के वो आश्चर्य हो रही है कि माँ के चरण को कैसे हम छुएंगे, कैसे नमन करेंगे। इसी बीच में गांव के एक देहात का लड़का कहता है कि मेरा अंगुली पकड़ लो, उनको माँ से मिलवा दो, और वही माँ से मिलवाने के लिए कहता है। और कहने के बाद इसी उपरांत में इसका मतलब मैटर यही समझ में आता है कि वो लड़का कहता है कि 9 दिन माता रानी के दरबार में जब तुम अपना ड्यूटी दोगी तो सब कुछ भूल जाओगी। इसका तात्पर्य यही है
कि 9 दिन अगर माता रानी के दरबार में जाके तुम तो अपना जो बाहरी ड्यूटी दुनिया है, हाँ, जो हाँ, दिखावे की दुनिया हाँ है, जो सबको भूल आधुनिकता है, जाओगी। उससे हाँ हटकर उससे मैंने तुम भूल जाओगी सबको माता रानी के दरबार में जाके। और नवरात्र का सॉन्ग का मतलब यही है। सतीश जी एक बात समझना चाहेंगे, पलामू में हम बात करें तो ये जो ऐसा इलाका है, जिस तरह के लोग हैं यहाँ, जो मानसिकता है लोगों की, गीत संगीत के प्रति आज भी कोई खास रुझान देखने को नहीं है। कितना कठिनाई होता है आप लोगों को गाना को कंपोज करने में, उसको रिलीज कराने में। जैसा इन्होंने बताया, लोटस कंपनी न्यू दिल्ली जाकर आपने उसे गाने को रिकॉर्ड कराया और वो उस पर आ रहा है, तो क्या कुछ कितना परेशानी होता है या किस तरह की समस्याएं सामने आती हैं आप लोगों के साथ? देखिए, पलामू के कलाकार हैं, उनको तो समस्या है ही, क्या कि इनको आगे बढ़ने के लिए कोई प्रोत्साहन नहीं करता, यहाँ के लोग ही करते हैं। और बाहर से रिस्पॉन्सिबिलिटी उनको उतना मिलता नहीं है, क्या कि बिहार के लोग को ज़्यादा लोग रिस्पॉन्स देते हैं। और यहाँ के लोग अपने परिश्रम के बदौलत वहाँ तक जाते हैं, उसके बाद भी सही जगह नहीं मिल पा रहा है इन लोग को, तो दुर्भाग्य है। क्या करने की ज़रूरत है ताकि जो यहाँ के कलाकार तो काफ़ी हैं, आपने मनीष जी के बारे में बताइए, ये इन्होंने अभी जो नया गाना इनका लॉन्च हो रहा है, इससे पहले भी कई एल्बम में ये गा चुके हैं और आपके गीतकार हैं, तो आप लोगों के लिए क्या नया करने की जरूरत बस हम यही चाहते हैं कि हमारे मनीष जी को जो है से सब कोई मिल के पलामू वासी जो हैं इनको आगे बढ़ाएं, इनका गाना को सुने, इनका गाना को व्यूअर को बढ़ाएं, सब्सक्राइबर को बढ़ाएं, इनको प्रमोट करके आगे ले जाएं। आप कुछ संदेश देना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से? हम सभी जो भी हमारे भाई लोग देख रहे हैं उन्हीं से यही बोलना चाहूँगा कि पलामू के जो कलाकार हैं, चूँकि जो पलामू के जो लोग हैं उनका यही सोच है, मतलब जहाँ तक हम बात करते हैं वो यही बोलते हैं कि यहाँ के कलाकार अच्छा गाना नहीं निकालते हैं, अच्छा म्यूज़िक के साथ नहीं निकालते हैं। आप मेरा गाना सुनिए या जो भी हैं एक दो कलाकार उनका गाना सुनिए, अगर अच्छा लगे तो आप उनको वहाँ पे प्रमोट कीजिए, उनको आशीर्वाद दीजिए, प्यार बनाए रखिए, क्योंकि हम लोग भी मेहनत करते हैं, हम लोग भी उस टाइप से म्यूज़िक लिखवाते हैं। अभी हमारे गुरुजी हम इनको बोलते रहते हैं कुछ नया दिखाइए, कुछ नया ट्रैक पर मत लिखिए, कुछ नया दिखाइए, दर्शाने की कोशिश कीजिए। उसी एक नया मैटर लेके आए हैं बहुत जल्द। अभी एक और अगला महीना मेरा एक एल्बम आने वाला है, तो आप सब अपना प्यार आशीर्वाद बनाए रखिए। धन्यवाद। हमारी कोशिश रहेगी कि हम भी अपने चैनल के माध्यम से भी दर्शकों से अपील करते हैं, पलामू के जो भी कलाकार अपनी कला को सामने प्रदर्शित करते हैं उन्हें उनका मनोबल को बढ़ाइए, और लगातार आप लोग भी जिस तरह से मेहनत कर रहे हैं, हमारी शुभकामनाएं होंगी।